बिहार के बाद मध्य प्रदेश की तरफ बढ़ते हैं, जहां पर कफ सिरप के मामले में बच्चों की मौत का आंकड़ा 21 तक जा पहुंचा है। और कफ सिरप बनाने वाली जो कंपनी थी श्री सन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, उसका जो मालिक था उसकी गिरफ्तारी हो चुकी है। चेन्नई से उसको गिरफ्तार किया गया है और इस पूरे मामले को लेकर लगातार बयानबाजी का दौर जारी है। तो बता दें आपको, इस बीच मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने गुरुवार के दिन नागपुर पहुंचकर अस्पताल में भर्ती बच्चों से उनका हाल जाना, परिजनों से मुलाकात की। तो वही श्री सन फार्मा के डायरेक्टर रंगनाथन गोविंदन को चेन्नई से गिरफ्तार किया गया है। कंपनी ने बिना बिल के 100 किलो प्रोपिलीन गाइक्लोल खरीदा था। तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल की रिपोर्ट भी इस तरफ इशारा करती है कि किस तरह से बिना बिल के ये खरीदी हुई थी। तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि लापरवाही तमिलनाडु सरकार की है, जिसने बाहर इसे भेजा था दवा को। इस मामले में एसआईटी जांच जारी है। इधर छिंदवाड़ा के परासिया और पांढुर्णा में मेडिकल दुकानों पर जो कार्रवाई की गई, उसको लेकर 1100 मेडिकल दुकानें आज बंद रही। विरोध में मेडिकल संचालकों ने अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दी है। दुकानदार छापेमार कार्रवाई से नाराज है। लाइसेंस के निरस्तीकरण को लेकर उनका आक्रोश प्रकट हुआ और संचालकों की मांग है कि उनका जो लाइसेंस है वो वापस दिया जाए और इस तरह की जो कार्रवाई है उसको रोका जाए, बंद किया जाए। इधर मरीज परेशान हो रहे हैं, परिजन परेशान हो रहे हैं क्योंकि दवा नहीं मिल पा रही है। जन औषधि केंद्र जो खोला गया वो भी बंद है, तो दवाओं की किल्लत भी बढ़ गई है। दवा लेने आएगी। किसके लिए दवाई लेने आई हैं? लड़की की है, शोभा नाम। काय की दवाई है? डॉक्टर को दवाई याद है, जो मुझे मालूम नहीं होती। अच्छा, मिल रही है दवाई? बंदे आपको मालूम मिल जाता, अच्छी बात है। जो जन औषधि केंद्र जो है, ये रेड क्रॉस सोसाइटी छिंदवाड़ा द्वारा रन किया जाता है और ये शासकीय नहीं है। जो बॉय वहाँ रहता है, उसके नाना की डेथ होने के कारण उसको अचानक यहाँ से बाहर जाना पड़ा और इसके कारण ये जन औषधि केंद्र आज बंद है। और जैसे ही व्यवस्था हो जाती है, वो जन औषधि केंद्र अभी खुल जाएगा और उसमें दवाई देना प्रारंभ हो जाएगा। इसके खिलाफ हमने तुरंत एसआईटी का गठन किया था और आज मुझे जानकारी दी गई कि हमारी पुलिस ने न केवल तमिलनाडु के अंदर उस दवा निर्माता को पकड़ा है, दबोचा है, ये बात वो बताती है, जिसके कारण से हमारी सरकार इन कामों के कारण जानी जाती है जो दक्षता के आधार पर होते हैं। दोषी कोई भी हो, हमारी सरकार उसको छोड़ेगी नहीं। जहां से मिलेगा वहां से पकड़ के लाएंगे, उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई करेंगे। ये हमारी सरकार का हमारी अपनी साख भी है और यशस्वी प्रधानमंत्री के आशीर्वाद से ऐसे किसी गलत काम को हम बर्दाश्त करने वाले नहीं है। और इस पूरी खबर पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ मध्य प्रदेश के ब्यूरो चीफ अनुराग मालवीय भी जुड़ चुके हैं, उनका रुख कर लेते हैं। अनुराग जी, क्या अब दवा की उपलब्धता हो पा रही है? जो विरोध था वो खत्म हो चुका है? इसको लेकर कोई शासन प्रशासन ने ढील दी है कि इस तरह से लाइसेंस निरस्त नहीं किए जाएंगे? क्या इस पूरे मामले को लेकर अपडेट आ रहे हैं? देखिए, बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस तरह से लगातार जांचें हो रही है और सनी आपका सवाल बहुत लाजमी भी है कि और सिरप के लाइसेंस निरस्त नहीं होंगे या होंगे? बिल्कुल होंगे, क्योंकि लगातार सैंपलिंग की जा रही है। पिछले 2 दिनों में भी 8 अलग अलग कफ सिरप के सैंपल्स लिए गए हैं और टेस्टिंग के लिए लैब भेजा गया है। उनकी रिपोर्ट आने के बाद में हो सकता है कि कुछ और कफ सिरप बैन किए जाएं। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि आज मुख्यमंत्री नागपुर पहुंचे, मुख्यमंत्री ने नागपुर में मुलाकात की है परिजनों से और इसी बीच में एक बड़ी खबर ये थी कि एसआईटी का गठन किया गया और एसआईटी ने बहुत जल्दी ही रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया, जिसकी दवा के कारण ही इतनी बड़ी संख्या में बच्चों की मौत हुई। तो आज का दिन थोड़ा सा माना जा सकता है कि कहीं ना कहीं एक सक्रियता दिखाई है मध्य प्रदेश सरकार ने और पुलिस ने, क्योंकि अगर हम पिछले 1 हफ्ते की बात करें तो बहुत सारी चीजें ओवर डिले हुई थी और सवालों के घेरे में थी। और निश्चित रूप से जब मासूमों की मौत होती है तो आरोप प्रत्यारोप अपनी जगह है, लेकिन ढिलाई बर्दाश्त नहीं होनी चाहिए। मुख्यमंत्री चूंकि असम के दौरे पे थे और उसके बाद में मुख्यमंत्री की व्यवस्थाएं कलेक्टर कॉन्फ्रेंस में रही, तो मुख्यमंत्री इसके चलते लेट हुए। लेकिन डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला भी, जो बहुत पहले पहुंच सकते थे, वो नहीं पहुंचे। उन्होंने कफ सिरप को क्लीन चिट दे दी थी। ऐसे में सरकार काफी विवादों में थी, लेकिन आज की जो हैपनिंग्स है वो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं सरकार को थोड़ी सी राहत देगी, क्योंकि जितनी लापरवाहियां इसमें हुई है वो निश्चित रूप से कई सारे सवाल खड़े करती है। जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है, लापरवाही सामने। इसमें एक और आज नया पहलू आ गया, एक नया मोड़ आ गया। नागपुर के किसी डॉक्टर ने
परासिया के पार्षद को फोन पर ही जानकारी दे दी थी कि बच्चों को कब सिरप देने से उनकी किडनी फेल हो रही है, इस तरह के मामले आ सकते हैं। 15 सितंबर से ये मामला प्रकाश में आ गया था। उसकी शिकायत एसडीएम से की गई थी, बावजूद इसके इसको गंभीरता से नहीं लिया गया। 15 दिन तक इंतजार होता रहा और इस बीच 15 से ज्यादा बच्चे जो है वो अपनी जान गंवा चुके थे और अब संख्या 21 तक हो गई। आज ये जो हड़ताल हुई इसके बाद आगे किस तरह से स्थितियां सामान्य होती दिखाई दे रही, क्योंकि जो सामान्य मरीज है वो परेशान हो रहे दवा के लिए। बिल्कुल, देखिए सनी किस तरह की स्थितियां हैं। डॉक्टर अग्रवाल है नागपुर के, उन्होंने शायद 16 सितंबर को ये सूचना परासिया पहुंचाई। परासिया के स्थानीय जनप्रतिनिधि ने इस सूचना को अलग अलग जगहों पर पहुंचाया, लेकिन लापरवाही लगातार जारी रही और उसके कारण इतनी बड़ी संख्या में मौतें हो गई। वो कफ सिरप दिया जाता रहा। इस तरह की हड़तालों का कोई बहुत फायदा नहीं है। इस समय मानवीयता होनी चाहिए। बच्चों की मौत हुई है, अगर आपके किसी समूह के साथी की गलती है और उसके खिलाफ कार्रवाई होती है तो इसका मतलब ये नहीं समझा जा सकता कि आप सभी हड़ताल पे चले जाएं। हाँ, लेकिन और भी दोषी हैं, क्योंकि प्रशासनिक अधिकारियों की भी उतनी जिम्मेदारी मिलती है, क्योंकि उन्हें सूचना दी गई थी, उन्होंने भी कोई कार्रवाई नहीं की। सिर्फ एक डॉक्टर को निशाना बनाया गया, तो डॉक्टरों का विरोध लाजमी है, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी है जनता की सहूलियत, और वो भी उस विभाग की जहाँ पे कहीं ना कहीं आपका धरती के भगवान माने जाते हैं डॉक्टर्स, और अगर वही इस तरह का व्यवहार करेंगे तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं ये संदेश भी उनके प्रति भी ठीक नहीं जाएगा और जनता की परेशानियां और बढ़ेंगी। जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है, इस पूरे मामले को लेकर निष्पक्ष जांच की जरूरत है और न्याय की जरूरत है। बहुत शुक्रिया अनुराग जी इस पूरी जानकारी के लिए।